साथ लेते हैं, जन्म लेते ही उनके छुट्टी सी वो साथ लेते हैं, बिना कर नाकार या अक्सर जिम्मेदारियों से अपनी भाग लेते हैं, और बिना कर नाकार या अक्सर जिम्मेदारियों से अपनी भाग लेते हैं, और जब जैसी जरूरत हो उपयोग करते हैं उनका, जब जैसी जरूरत हो उपयोग करते हैं उनका, फिर बहादुरी को उसकी निर्भया नाम देते हैं, फिर बहादुरी को उसकी निर्भया नाम देते हैं। वेरी गुड आफ्टरनून दोस्तों, मेरा नाम है मुक्षा और पेशे से मैं एक इंजीनियर हूँ, साथ ही लिखने का शौक रखती हूँ। तो आज की मेरी जो कविता है वो स्पेशली उन लोगों के लिए है जिन लोगों को कहीं ना कहीं लगता है कि नहीं यार बचपन ही अच्छा था। वो खुशी, वो उत्साह कहीं ना कहीं जीवन से अब नदारद है। तो साथ साथ चलिएगा कि बहुत दूर से देखती हैं खुशियां मुझे, अब न जाने क्यों ये मेरे पास नहीं आती। बहुत दूर से देखती हैं खुशियां मुझे, अब न जाने क्यों ये मेरे पास नहीं आती, और वापस ले चल माउस प्यार के छोटे आंगन में मुझे, वापस ले चल माउस प्यार के छोटे आंगन में मुझे, ये ऊंची ऊंची इमारतें रास नहीं आती, न जाने क्यों ये मेरे पास नहीं आती। आगे सुनिएगा। जानती हूँ शौक मेरा ही था इस उम्र की ऊंचाई से दुनिया को देखने का। सुनिएगा कि जानती हूँ शौक मेरा ही था इस उम्र की ऊंचाई से दुनिया को देखने का, मगर समझ गई हूँ अब जवानी अपने साथ कुछ खास नहीं लाती। समझ गई हूँ अब जवानी अपने साथ कुछ खास नहीं लाती, बहुत दूर से देखती हैं खुशियाँ मुझे, अब न जाने क्यों मेरे पास नहीं आती। आगे सुनिएगा कि रोज की भाग दौड़ और फिर उस थकान से दिल का पूरा होना, रोज की भाग दौड़ और फिर उस थकान पे दिन का पूरा होना, अब क्यों माँ वो पहले वाली शाम नहीं आती, अब क्यों माँ वो पहले वाली शाम नहीं आती, और माथे पे शिकन मन का अंदर द्वंद, माथे पे शिकन और मन का अंदर द्वंद, कैसे समझ लो सब सही है जब अब रात सोने पर तू सर पे हाथ नहीं बराती, कैसे समझ लो सब सही है जब अब रात सोने पर तू सर पर हाथ नहीं बराती, बहुत दूर से देखती हैं खुशियां मुझे, अब न जाने क्यों ये मेरे पास नहीं है। और साथ चलिएगा कि दिल दीवाना तो अभी भी है, दिल दीवाना तो अभी भी है मगर कुछ समझदार सा हो गया है, दिल दीवाना तो अभी भी है मगर कुछ समझदार सा हो गया है, कि इसकी ये जिद दिमाग से अब जीत नहीं पा रही, कि इसकी ये जिद दिमाग से अब जीत नहीं पाती। और बचपन में आप सभी लोगों के साथ ऐसा हुआ होगा, हमें कोई खिलौना मिलता था तो हम उसे साथ लेकर सोते थे, हम चाहते थे कि जब हम कल सुबह उठे तो हमें सबसे पहले वो अपने पास मिलना चाहिए, और ऐसा लगता था कि बहुत ही सुंदर, बहुत ही प्यारा कुछ जिंदगी में ऐड हुआ है। तो उस पर अगली पंक्ति लिखती हूँ कि वो बचपन का एक खिलौना भी 4 दिन तक खुशी देता था, वो एक बचपन का खिलौना भी 4 दिन तक खुशी देता था, अब खुशी चाहे छोटी हो या बड़ी, ज्यादा दिन तक इस मन में पल नहीं पाती, खुशी चाहे छोटी हो या बड़ी, ज्यादा दिन तक इस मन में पल नहीं पाती, और वो बचपन के खेल और जीत जाने की खुशी, वो बचपन के खेल और जीत जाने की खुशी, अब बड़ी से बड़ी जीत भी दिल बहला नहीं पाती, बड़ी से बड़ी जीत भी दिल बहला नहीं पाती, और बहुत दूर से देखती हैं खुशियां मुझे, अब न जाने क्यों ये मेरे पास नहीं आती। और मैं एक इंजीनियर हूँ जैसा मैंने बताया, तो मेरा जो जॉब है वो मेट्रो सिटी में है, तो मैं वहीं थी, अभी वर्क फ्रॉम होम के चलते मैं ग्वालियर आई हूँ। तो जब मैं वहाँ थी तब मैंने जो देखा, जो मैंने फील किया, उस पर आगे की लाइनें लिखती हूँ कि अजीब सा शहर है ये, किसी का किसी से ताल्लुक नहीं,
अजीब सा शहर है ये, किसी का किसी से ताल्लुक नहीं, पड़ोस के काका को बच्चे जाने भी तो कैसे, साथ चलिएगा, पड़ोस के काका को बच्चे जाने भी तो कैसे, अब उनकी गेंद भी तो काका के घर नहीं जाती। एक पड़ोस के काका को बच्चे जाने भी तो कैसे, अब उनकी गेंद भी तो काका के घर नहीं जाती, और ना जाने क्या चाहिए और क्या नहीं मिला, ना जाने क्या चाहिए और क्या नहीं मिला, मैं अपनी ख्वाहिशें भी खुद को समझा नहीं पाती, मैं अपनी ख्वाहिशें भी खुद को समझा नहीं पाती, बहुत दूर से देखती हैं खुशियां मुझे, अब ना जाने क्यों मेरे पास नहीं आती। और आगे पढ़ूंगी कि आजकल के जो रिलेशन है उन पर लिखती हूँ, धागा रिश्तों का मोटा जरूर दिखता होगा, धागा रिश्तों का मोटा जरूर दिखता होगा, पर डोर मोटी टूटे तो गांठ भी बंध नहीं पाती, डोर मोटी टूटे तो गांठ भी बंध नहीं पाती। और आखिरी पंक्तियों के साथ आगे बढ़ूंगी दोस्तों, कि बस मेरी जीत हो और हार उसकी, इसी के पीछे भागती है सारी दुनिया, मेरी जीत हो और हार उसकी, इसी के पीछे भागती है सारी दुनिया, सांसें जब तक थम नहीं जाती दौड़ भी, सांसें जब तक रुक नहीं जाती दौड़ भी थम नहीं पाती, सांसें जब तक रुक नहीं जाती दौड़ भी थम नहीं पाती, और बहुत दूर से देखती है खुशियां मुझे, अब न जाने क्यों ये मेरे पास नहीं आती, न जाने क्यों ये मेरे पास नहीं आती। थैंक यू सो मच।